आज मैं हूँ अपने मिनी ज़ू में जिधर मेरे बहुत सी एनिमल्स हो। आज मैं इनको खाना खिलाऊंगा और इनको पानी पिलाऊंगा और दिखाऊंगा आप लोगों को कि कैसे एनिमल्स हमसे प्यार करते हैं। और इनके साथ फुल पिकनिक पार्टी होगी क्योंकि आज यूनिवर्सिटी होगी छुट्टियाँ, तो मैंने सोचा क्यों ना अपने एनिमल के साथ ये सारा दिन वेस्ट किया जाए और गुजारा जाए और इनके साथ खूब मस्ती की जाए। और इनके साथ हम खेलेंगे क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी। और ये हमारे प्यारे प्यारे ऊँट है, इनके साथ हम लेंगे झूला क्योंकि ये जो से एनिमल्स है इसमें सभी एनिमल मौजूद है हमारे इस यानी कि ना ज़ू के अंदर। शेर भी, और ये आपस में बहुत मोहब्बत करते हैं। और ये देखें इनको केले कितने पसंद है। और